इतना बुरा निज़ाम दुनिया में किसी स्टेडियम का नहीं होता जितने बुरे इंतजामात पाकिस्तान में होते हैं। दुनिया जहां में बारिशें होती हैं, दुनिया जहां में मैचेस होते हैं, ओवर्स को काटा जाता है, ओवर्स डिडक्ट होते हैं दोनों टीमों के, लेकिन मैच होता है। लेकिन भाई पाकिस्तान दुनिया का वाहिद मुल्क है जहां पर अगर बारिश हो जाए तो फिर ग्राउंड को खुश्क करना इंतहाई मुश्किल हो जाता है, और वजह है कवर्स ना होना। मतलब हैरत की बात यह है कि यार हमारा बोर्ड काफ़ी अमीर है, मालदार है। ठीक है, इंडिया ऑस्ट्रेलिया इंग्लैंड जैसा नहीं है, लेकिन बांग्लादेश जैसा नहीं है, वेस्ट इंडीज जैसा नहीं है, श्रीलंका जैसा नहीं है। अच्छे खासा मालदार और तिजोरियों से भरा हुआ बोर्ड है, लेकिन उसके बावजूद कज़ाफी स्टेडियम में जब भी बारिश होती है हालात बुरे हो जाते हैं। कवर्स हवाओं में उड़े होते हैं, ग्राउंड स्टाफ बेचारा गिर रहा होता है। और आज भी ऐसा ही हुआ पीएसएल में। आज इस्लामाबाद यूनाइटेड और पिशावर जल्मी का मैच था। सबसे पहले तो भाई पीएसएल में कल गैप देने की तुक क्या थी। अभी तो पीएसएल ठीक से शुरू नहीं हुआ था, आपने एक दिन का गैप दे दिया, चलो ठीक है गैप दे दिया। अब आज मैच होना था लेकिन बारिश की वजह से वो मैच नहीं हो सका, और इसकी नाअहली जाती है सिर्फ और सिर्फ पीसीबी को। मतलब दुनिया भर में बारिशें होती हैं, पूरे ग्राउंड को कवर कर दिया जाता है, लेकिन भाई पाकिस्तान में कवर्स ही नहीं है। गिनती के 2 से 3 कवर्स हैं। मैंने खुद कज़ाफी स्टेडियम में देखे हैं, 2 से 3 कवर्स हैं जो कि पिच पर कवर किया जाता है, और पिच के आसपास जो स्क्वायर होता है उसको पिच से कवर से ढांक दिया जाता है। इंडिया का ग्राउंड है बेंगलोर। दुनिया का सबसे अच्छा निज़ाम अगर कहीं पर है बारिश के बाद ग्राउंड को खुश्क करने का, तो वो कोलंबो है, बेंगलोर है। और उसके बाद अगर दूसरे नंबर पे कोई है तो श्रीलंका का कोलंबो है, क्योंकि वहां पर पूरे ग्राउंड को कवर कर दिया जाता है, और उसके बाद ग्राउंड स्टाफ इतना फुर्तीला है कि वो चंद मिनटों के अंदर पूरे ग्राउंड को साफ कर देता है। यहाँ भी बारिश तो थोड़ी देर की थी, बारिश ने अपना काम किया और चली गई, लेकिन उसके बाद जो काम था ग्राउंड स्टाफ का वो उसको करने में नाकाम हुए। ग्राउंड स्टाफ कवर्स उठाता हुआ गिरता रहा, उड़ता रहा। मतलब पानी नहीं खुश्क कर सका। क्यों? क्योंकि कवर्स नहीं थे भाई। मतलब यार इतनी शर्म की बात है कि आप एक तो अमीर तरीन बोर्ड, अमीर तरीन तो नहीं है चले, आप वेल इस्टेब्लिश्ड बोर्ड हैं, टॉप 5 के अंदर आते हैं इंडिया, ऑस्ट्रेलिया और साउथ अफ्रीका के, इंग्लैंड के बाद, लेकिन आपके पास कवर्स ही नहीं है। गिनती के 2 से 3 कवर्स हैं, पूरा ग्राउंड खाली होता है। तो नतीजा यही होता है कि जब बारिश होती है तो फिर वो जाहिर सी बात है आप वाइपर के साथ ग्राउंड को खुश्क करते हैं, तो फिर तो ऐसा ही होगा मेरे भाई। और पीएसएल का बेड़ा गर्क होगा, क्रिकेट का बेड़ा गर्क होगा, पाकिस्तान का दुनिया भर में मजाक उड़ेगा, जो कि उड़ रहा है खासतौर पे भारत में। और इसकी वजह यह है कि हमारे पास कवर्स नहीं थे। आप क्या कहेंगे इस बारे में? कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा।